दूध है वो फ्लेजम बनाता है, म्यूकस बनाता है, बलगम बनाता है। और ये जो टर्मरिक जिंजर टी है बाहर धूप में बैठ के पीजिएगा। मिस्टेक ऑफ द वीक, अब जब सीज़न चेंज हो रहा होता है या फिर हम लोगों को कोल्ड कफ बहुत ज़्यादा रहता है, थोड़ा सा भी हम लोगों को चोट भी लग जाती है तो हम लोग क्या बोलते हैं, अरे खांसी ज़ुकाम है या चोट है या दर्द है, हल्दी वाला दूध पी लो। लेकिन जो दूध है वो फ्लेजम बनाता है, म्यूकस बनाता है, बलगम बनाता है। तो आप हल्दी वाला दूध पीने की बजाय टर्मरिक जिंजर टी पिए, वो ज़्यादा बेनिफिट करेगी। दूध में हल्दी उबाल के नहीं पीना है और कोल्ड कफ बलगम बन जाएगा। समझ में आया? ये मिस्टेक आप मत करिए। और ये जो टर्मरिक जिंजर टी है बाहर धूप में बैठ के पीजिएगा 11 बजे से पहले, देखिए क्या राहत मिलेगी।